हाँ। हाय एवरीवन। आज हम आपको इंट्रोड्यूस करवाएंगे हायर का न्यू मॉडल जो कि हायर ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है। जंबो साइज में 538 आईपी। और ये इसका जो सबसे प्लस पॉइंट है जिसमें मैं एक्साइटेड हो रहा हूँ आपको बताने में, वो ये है कि ये हायर ने वाईफाई कंट्रोल के साथ किया है। इसको आप अपनी मोबाइल ऐप के जरिए जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं। और ये आपको पता है कि हायर जो है वो कोई भी जिद्दत लाने में कभी पीछे नहीं रहता। तो ये आए आज इसका हम फुली रिव्यू करते हैं कि इस मॉडल में क्या क्या फीचर्स हैं जिससे आप बहुत ही एक्साइटेड होंगे और आज ही आप चाहेंगे कि इसको आप परचेज कर लें। तो ये इसका रिव्यू है अंदर से। आप इसको देख सकते हैं कि ये ऊपर वाला पोर्शन है, ऊपर भी एक फैन दिया हुआ है और दो ग्लास शेल्फ्स दी हुई हैं, दो एलईडी लाइट्स दी हुई हैं। और ये आप नीचे वाले पोर्शन को देख सकते हैं, तीन ग्लास शेल्फ्स प्रॉपर दिए हुए हैं। ये साइड बॉक्स जिसमें ब्यूटी बॉक्स स्पेशल जोन में बॉटल गार्ड्स वगैरह दिए हुए हैं, एग्स ट्रेस दी हुई हैं। और नीचे अगर आप देखें तो दो फूड बॉक्स दिए हुए हैं। और इसमें जैसा कि आप जानते हैं कि HCS टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है जो कि बहुत ही आउटक्लास टेक्नोलॉजी है। तो ये आप देख सकते हैं कि फुली रिव्यू इस मॉडल का, जो कि एक जंबो साइज़ है। 538 लीटर एक बहुत ही बड़ा साइज़ है, जो कि एक बहुत बड़ी फैमिली के लिए एनफ है। तो इस साइज़ में आपकी घर की तमाम ज़रूरियात जो हैं वो पूरी हो सकती हैं। और इसमें जो ग्लास शेल्फ यूज़ किए हैं वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी के किए हैं। तो ये इसकी आउटसाइड है। तो ये आपके सामने है, फुली डिजिटल है, IoT टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ हुई है। ये आप देख सकते हैं। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको इसके डिजिटल कंट्रोल सिस्टम को रन करना भी सिखाया था। तो वो आप अगर कोई आपको कहीं कोई प्रॉब्लम आए तो आप मेरी पहली वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने ये प्रॉपर डिजिटल कंट्रोल सिस्टम जो है उसको बताया है कि किस तरह हम उसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक मरतबा दोबारा आप देख सकते हैं अंदर से फुली इसका रिव्यू। तो हायर आपको पता है कि क्वालिटी के ऊपर कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करता। इसके ऊपर हायर जो आपको वारंटी क्लेम करता है वो 10 इयर्स कंप्रेसर के ऊपर, 3 इयर्स पार्ट्स के ऊपर। और अगर आप इस रेफ्रिजरेटर की डायमेंशंस की बात करें तो आपको पता है कि डायमेंशन जो है वो रेफ्रिजरेटर की जानना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि आपके ने अपने घर में स्पेस भी देखनी है कि जहाँ आपने रेफ्रिजरेटर को रखना है आपके पास स्पेस कितनी है। तो इसकी हाइट जो वो 70 इंचज़ है और इसकी विड्थ जो है वो 30 इंचज़ है और इसकी डेप्थ जो है वो ऑलमोस्ट 25 इंचज़ है। तो एक ज़ाहिर है जंबो साइज़ है तो साइज़ डायमेंशंस तो इसकी फिर उस हिसाब से होंगी। इसकी एक इंटरनल पिक है। और आप जानते हैं कि ASPE स्टरलाइजेशन टेक्नोलॉजी आप देख रहे हैं कि इसमें यूज़ हुई है, जो कि आपके वेजिटेबल्स और फ्रूट को जो है ना वो फ्रेश रखती है। तो जो कि इसका एक प्लस पॉइंट है। ट्विन इन्वर्टर जो है वो आपको पता है कि 2 टाइम्स वेजिटेबल और फ्रूट को फ्रेश रखता है। 5 वे इवेपोरेटर सिस्टम इसमें यूज़ हुआ है। डिजिटल कंट्रोल सिस्टम इज 4 सेंसर्स। और आपको पता है कि ये जो है IoT टेक्नोलॉजी आपको पहले भी डिस्कस किया है वो इसमें यूज़ हुई है। और ट्विन टर्बो फैन, जैसा कि ऊपर भी फ़ैन है नीचे भी फ़ैन है। और लो वोल्टेज है, 105 वोल्टेज से 260 वोल्टेज तक ये जो है ये रेफ्रिजरेटर काम करता है। और एनी टाइम एनीवेयर स्मार्ट कंट्रोल है, आप इसको अपने मोबाइल ऐप के ज़रिए कंट्रोल कर सकते हैं। ग्लास डोर मटेरियल है। तो ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है और बहुत ही एक आउटस्टैंडिंग किस्म का रेफ्रिजरेटर है। और पाकिस्तान में जो है ये आपको पता है कि ट्विन इन्वर्टर प्लस जो है
टेक्नोलॉजी जो है वो बड़ी कामयाब है, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम रहता है। तो पाकिस्तान में आपको ये ऑल ओवर द कंट्री ऑलमोस्ट 150 के राउंड अबाउट ये रेफ्रिजरेटर अवेलेबल है, आपको मिल सकता है। शुक्रिया, वास्सलाम।